हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू नॉलेज हब। घी के फायदे या घी का उपयोग विभिन्न रोगों के इलाज में, खांसी होने पर या गला बैठने पर घी 1 चम्मच, मिश्री 1 चम्मच और 15 काली मिर्च मिलाकर सुबह शाम सेवन करने से गला बैठना और सूखी खांसी ठीक हो जाती है। इसे सेवन करने के बाद कुछ घंटे पानी न पिएं। घी शक्तिवर्धक है। नित्य 2 चम्मच घी इतनी ही पीसी हुई मिश्री में मिलाकर रोटी के साथ 2 महीने खाने से कब्ज से उत्पन्न दुर्बलता दूर होकर शक्ति का संचार होता है। बीवाइयाँ फटने पर देसी घी और नमक मिलाकर बीवाइयों पर लगाएं। इससे त्वचा कोमल रहती है। जाड़ों में हाथ पैर नहीं फटते। खूनी बवासीर के इलाज में घी का उपयोग। घी, तिल और मिश्री प्रत्येक की 1-1 चम्मच मिलाकर नित्य 3 बार सेवन करें। बवासीर में से रक्त गिरना बंद हो जाएगा। जुकाम होने पर, विशेष रूप से बहने वाला व जुकाम के कारण सिर दर्द आदि में थोड़ा सा घी गुनगुना करें। गुनगुने घी को अंगुली में लगाकर नाक के दोनों नथुनों में लगाएं। 1-1 बूंद घी डालें और घी को ऊपर खींचें। तुरंत आराम मिलना शुरू हो जाएगा। इस क्रिया को लगभग 10 मिनट बाद, फिर 1 घंटे बाद और आवश्यकता अनुसार करते रहें। जुकाम जल्दी पककर ठीक हो जाता है। छाले होने पर घी का उपयोग। रात को सोते समय छालों पर घी लगाने से लाभ होता है। जलने से हुए छाले फूटने से हुए घावों पर भी घी लगाएं। इससे घाव जल्दी ठीक होते हैं। टीबी के इलाज में घी का उपयोग। 50 ग्राम मिश्री और 10 ग्राम पीपल पीसकर 250 ग्राम दूध में 250 ग्राम पानी मिलाकर अच्छी तरह उबालें। जब मिलाया हुआ पानी जल जाए और मात्र दूध ही बचे, तब उसमें 2 चम्मच घी और 4 चम्मच शहद मिला लें और फिर दूध में मिलाकर इतना फेंटें कि दूध का झाग पैदा हो जाए। इसको चूसते रहें। अगर फेफड़ों में छेद व घाव भी हो गए हों तो वह भी भर जाएंगे और टीबी ठीक हो जाएगी। ओके फ्रेंड्स, thanks for watching this video.